अस्सलामुअलैकुम। जेसी चप्पल की जानिब से हम लेके आए हैं बहुत ही खूबसूरत पैकिंग, जिसमें आप इधर ट्रांसपेरेंट है, आपको चप्पल नज़र आ सकती है। ये देखो बहुत ही खूबसूरत, मुलायम, नरम, और साथ में हम की चेन दे रहे हैं और शाइनर भी दे रहे हैं और वारंटी कार्ड भी दे रहे हैं। ये आपको वारंटी कार्ड दे रहे हैं, इधर सब कुछ हम मेंशन करेंगे और बहुत ही खूबसूरत पैकिंग में हम आपको दे रहे हैं चप्पल।